पाठ 7 प्रदूषित वातावरण 36/5 रोहिणी नई दिल्ली 110007 5 अप्रैल। प्रिय ऋतु, ढेर सारा प्यार। तुम्हारा पत्र मिला। पत्र के साथ तुम्हारे द्वारा भेजा गया अनमोल उपहार भी मिला। उपहार के लिए धन्यवाद। तुम्हारा प्यारा सा उपहार जब मैंने खोला तो मैं खुशी से उछल पड़ी, परंतु मैंने देखा कि तुमने अभी भी पॉलीथीन का प्रयोग करना बंद नहीं किया है। इससे मुझे बहुत दुख हुआ। तुम जानती हो कि दिल्ली सरकार ने पॉलीथीन पर प्रतिबंध लगा दिया है। सचमुच ही ये सरकार द्वारा उठाया गया एक सराहनीय कदम है। आज मैं तुम्हें प्लास्टिक से होने वाली हानियों के बारे में बता रही हूँ। जानती हो, पॉलीथीन की सबसे बड़ी कमी है कि ये प्राकृतिक रूप से नष्ट नहीं होती, जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। इसके कारखाने प्रदूषण फैलाते हैं। अच्छी फसल और पैदावार के लिए तो पॉलीथीन सबसे ज़्यादा नुकसानदायक है। खेतों में मिट्टी के अंदर यदि पॉलीथीन आ जाती है तो बीज का अंकुर ऊपर नहीं निकल पाता। ये बड़े दुख की बात है कि घर हो या दुकान, सभी जगह प्लास्टिक का ही बोलबाला है। पहले समय में जब हम बाजार से कोई सामान लेने जाते थे तो कपड़े से बने थैले घर से लेकर जाते थे। दुकानदार कागज़ के थैले या थैलियों में सामान देता था और उसको हम कपड़े के थैले में रख कर लाते थे। परंतु आज हर चीज़ के लिए प्लास्टिक की थैलियों का प्रयोग किया जाने लगा है। ये गलत है। आजकल लोग इतने स्वार्थी हो गए हैं कि अपनी सुविधा के लिए पॉलीथीन का प्रयोग करते हैं और इधर-उधर फेंक देते हैं। जानती हो, इस प्रकार पॉलीथीन फेंकने के गंभीर परिणाम भी सामने आए हैं। अभी कुछ दिन पहले मैं माँ के साथ बाजार जा रही थी तो मैंने देखा कि एक गाय ने कूड़े में पड़ा पॉलीथीन खा लिया, जिसके कारण उसे अपनी जान गंवानी पड़ी। इसी प्रकार बहुत से ऐसे निर्दोष पशु पक्षी हैं जिन्हें मनुष्य की स्वार्थी प्रवृत्ति के कारण अपनी जान से हाथ धोना पड़ता है। ये तो तुम्हें मालूम ही है कि मानव जीवन के विकास के लिए स्वच्छ वातावरण का होना अत्यंत ज़रूरी है, अन्यथा वो दिन दूर नहीं जब हमारा जीवन खतरे में पड़ जाएगा। ऋतु, ज़रा सी सावधानी से हमें इस समस्या से छुटकारा मिल सकता है। इसके लिए जब भी हम कोई सामान लेने बाजार जाएं तो अपने साथ कपड़े का थैला अवश्य ले जाएं। जब भी आवश्यकता पड़े तो कागज़ या कपड़े के थैलियों का ही प्रयोग करें। आशा है कि तुम्हें मेरी बात अच्छी तरह समझ में आ गई होगी और अब तुम कभी भी पॉलीथीन का प्रयोग नहीं करोगी। अपने माता पिता को मेरा प्रणाम कहना, शुभम को मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार देना। तुम्हारी सखी हिमांशी।